आपण मैंने शुणी कि बहुत लोकंर सकाल सकाल फ्रेश फील करते दिन सारा निदुआ निदुआ लगे आ बुझिला बेलू जना पड़े से राति सारा जोरे घुंगुड़ी नौ। बंधुगण नमस्कार, मु डॉक्टर प्रज्ञान कुमार राउतराय, केयर हॉस्पिटल भेषज विशेषज्ञ और हेड ऑफ द डिपार्टमेंट क्रिटिकल केयर। आज आसवा जानिबा घुंगुड़ी कौन हमको हानि करि पारे। तो आम देखीचु बहुत लोक यूजुअली पेशेंट निजे जानी पारंतनी कि वाइफ कि भाई भौणी कि बापा माँ कि पिला माने से कहती कि बापा बहुत घुंगुड़ी मारचंती राति आउ तांकर सिम्पटम कौन सकाल सकाल कहे कि दिन सारा मत निदुआ निदुआ लगुच, कम कराया इच्छा ना, वर्क परफॉर्मेंस कमी जाऊँगी। तो यही सब सिम्पटम्स गुड़ाक केमती घुंगुड़ी सहित कोरिलेट करी हुए कि तो से विषय आम आज जाना उचित। सो देखा जाइए घुंगुड़ी गोटे जिनस ताने आपंकर जो एयरवे ट्रैक्ट अच्छे आम जो निश्वासटा नौ नाक आउ नाजोफारिंग्स ओरोफारिंग्स देकी आम लंग्स को पशौचु। तो ये जो निश्वास जो नौचु आ छाड़ू जो आम चेतावस्था अच्छु माने कॉन्शियस अच्छु तो सेटा आम रास्ताटा खोला रही है। जिते आम डीप स्लीप को पड़े जाऊ, डीप स्लीप रे कौन हुए ना से रास्ताटा आपे आपे रिलैक्स होकर बंद हो जाए। तो से बंद हो जाए कि बॉडी को तो ऑक्सीजन दरकार, बॉडी को निश्वास दरकार। तो से जो रास्ताटा बंद हो जाए अवरोध रास्ता भितर जो आम जोरे निश्वास न छाड़िया को चेष्टा करूँ सेटा जो साउंड प्रोड्यूस करे ताको आम घुंगुड़ी किंबा स्नोरिंग कहू। तो इंटरेस्टिंगली यहाँ आवेग अवस्था हुए आउ शोला बेले गोटे किसी अध घंटा घंटे शोला आरंभ होता है। यहाँ देखला बेलू बेनाइन एत किसी डेंजरस लगे किंतु यहाँ देहर बहुत क्षति पहुँचता है। कहीं बताऊँ कहीं जिते आप रास्ताटा बंद हो जाए आउ ऑक्सीजन प्रांजल भाव में लंग्स मध्य पहुँची पारे बॉडी ऑक्सीजनेशन कमी जाए। तो बॉडी रे जो ऑक्सीजनेशन कमी जाए प्रति ऑर्गन प्रति सेल ऑफ द बॉडी रे ऑक्सीजन कंसंट्रेशन स्लोली ड्रॉप करे। जिते ब्रेन रो ऑक्सीजनेशन ड्रॉप करे सिग्निफिकेंट लेवल लेस देन 70-80-70% हो जाए से ब्रेन को लगे अरे मोर कौन ऑक्सीजन कमीगला से धड़किनी निद भंगे दिए। सो दैट आप निद जो भांगी जो रास्ताटा आपे आपे खोलीज आप लंबा निश्वास नेउथिबे आउ जिते ब्रेन को ऑक्सीजन पहुँचला फिर शोई पड़ा फिर से साइकिलटा आउ थे आरंभ हुए। तो देखा गले घुंगुड़ी गोटे साइकिल हुए 5 मिनिट 10 मिनिट ठीक 10 मिनिट पर जो ब्रेन को ऑक्सीजन सिग्निफिकेंटली कमी जाए निद भांगी जाए। निद भांगी आप आवेक हो जाती फिर गोटे लंबा निश्वास नि फिर शोई पड़ती। यही जो साइकिल घुंगुड़ी अवेकनिंग बोधे राति भितर कहार 50 थर 60 थर 100 थर 200 थर भी हुए। तो से परिणाम कौन हुए ना आप 8 घंटा जो शोचती एक्चुअली आप 4 घंटा शुंती बाकी 4 घंटा ऑक्सीजन कम था जो आप इंटरमिटेटली निद भांगु थाए। किंतु से निद भांगाटा एते मिली सेकेंड कि फ्यू सेकेंड्स थाए आपन कॉन्शियस माइंड से जानी पारे। तो आपको लगे मो रात 11 शोया गली सकाल 6टा उठिली सेटा 7 घंटा लगुथ किंतु आप एक्चुअली शोथे 3 घंटा बाकी 5 घंटा ये इंटरमिटेंट निद भांगी जाए। तो से जो कौन हुए सकाल आप कंप्लीट स्लीप केवे फील हुए ही नहीं जेहेतु आप गोटे कंटिन्यूअसली सबुदिन 3 to 4 आवर्स स्लीप करुँच इफेक्टिवली किंतु जाऊँच खटे शोचते 8 घंटा कि शोचते 3 to 4 आवर्स। तो नेक्स्ट डेटा कौन हुए ना आप वर्क कैपेसिटी कमी जाए कहीं स्लीपटा गोटे रिबूट सिस्टम जमती कि आप देखिए आप मोबाइल कंप्यूटर लैपटॉप धर कम करनी आप कौन करेंगे स्विच ऑफ करके ऑन करेंगे ताको रिबूटिंग कहती। तो बॉडी रो होल सिस्टम शोले ही रिबूट हुए शोला कौन सब सिस्टम को आउे रिबूट कर आउे तैयारी करा जाए। जेहेतु आप निदटा इनकम्प्लीट है बॉडी रिबूट करें। तो दिन सारा आपको हालिया लगे निदुआ निदुआ लगे वर्क कैपेसिटी कमी यहाँ शॉर्ट टर्म रे। तो यही जिनस को छाड़देवा मे बी 10-15-20 वर्ष पर हार्ट प्रोब्लेम बाहरी पारे, किडनी प्रोब्लेम बाहरी पारे, लंग्स प्रोब्लेम बाहरी पारे, अननेचुरल वेट गेन हो पारे। तो ये बहुत ड्रेडेड डिजीज जोटा कि गोटे माइनर प्रोब्लेम स्नोरिंग रु आरंभ होता है पारे। तो से जो मोर अनुरोध स्नोरिंग को केबे भी जो घुंगुड़ी मारटा केबे भी माने छोट रोग बोली भाविबेनी। किंतु आमे जानिया कथा वेदर आम स्नोरिंगटा पैथोलॉजिकल कि नहीं, वेदर ये जो मोर घुंगुड़ी मार्ची वेदर यहाँ एक्सेप्टेबल नॉर्मल लिमिट कि नहीं सेटा केमती जानिबा तापे अच्छे हमरा स्लीप स्टडी। तो गोटे स्लीप स्टडी गोटे स्टडी अच्छे जो कि आम छोट मेसीन गोटे लगा जाए जंत्र आप हाथ में और नाक पाखे जोटा आप घरे ही लगा जाए जी कि डिटेक्ट कर दिन भितर राति भितर 8 घंटा भितर केते समय आम ऑक्सीजन पैथोलॉजिकली लो लेवल आछि आ केते आप निद भांगी। तो यहाँ थर आम जानीदेवा कि आमर सीवियर स्लीप डिसऑर्डर अच्छी ताले तापाई आम सॉल्यूशन कर। सॉल्यूशन बहुत गुड़े अच्छी। फर्स्ट है आप वेट लॉस करा उचित इफ यू आर हेवी वेट
धर आप थायराइड अच्छी किसी पैथोलॉजिकल डिजीज अच्छी डिजीज सॉल्व करा उचित धर आप किसी भी रोग ना ड्यू टू सम रीजन आप स्नोरिंग होची ताले हमर बहुत गुड़ा मेसीन अच्छी सीपैप कि बाईपैप मेसीन लगे भी यार सॉल्यूशन हो पारे किंतु देखा जाए सोसाइटी रे यही जिनसा एक्सेप्ट कर बहुत प्रॉब्लम हुए कि मोर स्नोरिंग अच्छी एटा पैथोलॉजिकल डिजीज हो पारे कि तो ताप डॉक्टर परामर्श ना लोक मैंने टिके संकुचित होती बट एटा करंतु नहीं कहीं यही डिजर्डर इनिशियल तो अपना वर्क कैपेसिटी कमेब आप इफेक्टिव लाइफ कमेब और लॉन्ग रन रे 10-15 वर्ष में हार्ट किडनी लिवर ये कौन रोग को भी अफेक्ट कर पारे तो घुंगुड़ी को जमारू नेग्लेक्ट करा उचित निहाती मेडिकल अटेंशन रे आनिबा उचित। धन्यवाद।